बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब दोस्त, कैसे हैं? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हसन भाई के घर। ये हसन भाई बैठे हुए हैं और मैं आया हूँ हसन भाई की फ्रिज ठीक करने के लिए। इन्होंने मुझे बुलाया था, काफ़ी दिन से मुझे फ़ोन कर रहे थे कि आओ यार फ्रिज ठीक कर दो, तो एटलीस्ट आज मैं पहुँच ही गया। हसन भाई, सामान परचेज़ कर लिया सारा? जी मेहरबानी आपकी, आ गई। सामान परचेज़ कर लिया? कर लिया। तो स्टार्ट करें फिर। आज वो गैस जो आपने कही थी उसका। हाँ, गैस वो चेक कर लेते हैं, अगर शॉप खुली हुई तो ठीक है, वरना जो है उसी से मैं कर लूँगा फिर। चले, सही हो गया। चलें फिर, करते हैं स्टार्ट और आप भी रहिए हमारे साथ। जी दोस्तों, तो सामान तकरीबन टोटल हमने ले लिया है और हसन भाई को प्यास लग चुकी है, वो पानी पी रहे हैं। यार इतना पानी तो नहीं दिखाना था आपने। चलो फिर, हसन भाई ये पकड़ो, मैं स्टार्ट कर लूँ फिर। अभी कंप्रेसर अंदर फिट करना है। लग गया है, इसको पकड़ के ध्यान से। और इसमें पूरा था भाई, कह रहा था मैं चेक कर लिया था पहले, फिर बाद जाने लगे। यार कुछ अंदर चला, आपको बताओ कार बाहर का। बाहर रखा था, लेके ना प्रेशर मारा इसका, ये प्रेशर मारेगा ना तो इसमें दो कचरा होगा। पता है? आप लोग डब्बी रखें। ठीक है, वो दूसरा पाइप रखा है। असल भाई, टांकी वांकी सब ओके हो गया और वैक्यूम भी हो गई है। अभी बस गैस चालू करनी है, थोड़ी सी गैस डाल दी मैंने, लीक शीट चेक कर ली। अभी इसको चलाते हैं और उसके बाद गैस चार्ज। ठीक हो गया। शुक्रिया भाई। कितना बिल बना आपका? काम कंप्लीट कर लेना पाए हैं।
वो कहते हैं ना, मजदूर को उसके पसीना सूखने से पहले मजदूरी दे देनी चाहिए। खाली काम ही नहीं हुआ, पसीना तो मार नहीं, उससे पहले ही आपको रोटी खिला दी है मैंने। जी फ्रेंड, तो काम हो गया कंप्लीट और फ्रिज ओके, टन टन A1। और मैंने अभी निकलना है घर को और टाइम हो गया है 10 बजने वाले। उससे पहले कुछ पेट पूजा मैकरोनी बनाई थी घर में और वो खा लूँ और उसके बाद घर को निकलते हैं। रास्ता भी काफ़ी सुनसान है और ठंडी वापस ठंड बन चुकी है। हसन भाई भी अपनी मैकरोनी लेके आ गए। आप भी खाएं जी। मैं मेरी वो पड़ी है। मैं दोस्तों को कह रहा हूँ। अच्छा, दोस्तों को कह रहा, आप सबको कह रहा है कि आप भी खाएं। मेरी तो ये पड़ी हुई है और ये खाने के बाद मैं निकलूँगा। नजर लगा दी, अपना खा लो यार। यार मैं कब नज़र लगाई, मैं सिर्फ तुम्हें देख रहा था। मैं ख़त्म कर लूँ, बाद में मिलते हैं जी। मैकरोनी भी ख़त्म हो गई और काम भी ख़त्म। अभी मैं निकलता हूँ घर की तरफ। और इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करना मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब तो लाजमी करना है, साथ में बेल आइकन भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दें इजाज़त और आपके साथ साथ मैं हसन भाई से भी इजाज़त ले लूँ। हसन भाई इधर आना ज़रा, इजाज़त तो दे दो यार। जप्पी पा के कोरोना वायरस है, उसके बावजूद हम जप्पी डालेंगे। अल्लाह हाफिज़ है, मैं भी निकलता हूँ, फिर इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करना। आप केयर करें, कोरोना वायरस से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर हैं हुकूमत की जानब से। हाथ ना मिलाएं, गले ना मिलें। हमने तो मिल लिया। नहीं, ये गलत किया है ना आपने। वो तो गलत क्यों, मैं पहले बता दिया था। ठीक है। हाँ, तो फिर अल्लाह दिया।